ढोल वाले तो हम अपने साथ ही ले गए थे। कब सीखोगे तुम लोग? Hello everyone, welcome back to my channel. Happy New Year to you and your all families. क्रिसमस और न्यू ईयर की हॉलीडेज पे मैंने बहुत मस्ती करी। मेरे ब्रदर्स भी आ गए थे बॉम्बे से। ये देखो मेरा क्रिसमस ट्री। सेंटा सबके लिए गिफ्ट भी लाया था। Ho, ho, ho! Hello, kid! What do you want for your presents this year? Let's see. Let's see what I'm give. उस दिन मैं भी सेंटा क्लॉज बन के साइबर हब चला गया और वहाँ गुरसास को भी बुला लिया था। वहाँ हम बच्चों ने बड़ी मस्ती करी। उस दिन बड़ा मजा आया। फिर छोटा सेंटा थक के सो गया। न्यू ईयर सेलिब्रेट करने मैं जयपुर चला गया था, गोल्ड पैलेस रिजॉर्ट में। मजे किए। मैं तो रिजॉर्ट घूमते घूमते थक गया। ये देखो मेरी मेसी जैसी केक। अगर फीफा वर्ल्ड कप में इंडिया भी होती तो कब तो मैं जीतता। और क्रिकेट का तो आपको पता ही है, चैंपियन हूँ मैं, चैंपियन। चलो बच्चों बॉलिंग करो। अरे ऐसे नहीं करते, ऐसे करते हैं। सीखोगे तुम लोग? वहाँ मैंने कैमल राइडिंग भी करी और कुछ बड़े बच्चों ने भी करी। वहाँ पे हमने राजस्थानी डांस भी देखा और उन्होंने अपना टैलेंट भी दिखाया। वाह वाह क्या बजा रहे हैं। और जहाँ पंजाबी जाए और ढोल ना बजे तो पॉसिबल नहीं है।
मैं तो इतनी शैतानियां नहीं करता कि पापा मुझे रूम से बाहर निकाल देते हैं। कहते तेरा बेड बाहर ही लगा लेता हूँ। नेक्स्ट मॉर्निंग हम जिम कॉर्बेट चले गए। मजाक कर रहा था मैं। हमारे रिजॉर्ट में ही जिम कॉर्बेट का थीम पार्क था। आओ दिखाता हूँ। कब्जे के लिए आ रहे हैं। और क्या हुआ? फिर हमने रिजॉर्ट में काइट फ्लाइंग की। मेरी काइट सबसे ऊपर जाएगी। अरे भैया, मेरे काइट में भी कन्नी बांध दो। वेरी गुड, ढील छोड़ो, ढील छोड़ो। अब ये वाली काइट संभालो, तब तक मैं दूसरी उड़ा के देता हूँ। अरे यार, धूप बहुत हो रही है, रुको। गॉगल्स पहन लूं पहले। वहाँ पे बड़े बच्चों ने भी बहुत एंजॉय किया। वो भी अपनी अपनी गेम्स खेल रहे थे। बट मुझे समझ नहीं आ रहा था वो लोग इशारे क्या कर रहे हैं। शाहरुख खान की है, शाहरुख खान की है, ओके। कितने बजे 1 2 3 कितने बजे 4 बजे। ठीक है हीरो हीरो बता दो। नाइट को तो फुल मस्ती करी मैंने और हम सब ने डांस भी किया बहुत सारा। डांस कर कर के इतना थक जाता था कि डीजे फ्लोर पे रेस्ट कर लेता था। और फिर उठ के दोबारा डांस शुरू कर देता था। बस ऐसे ही मस्ती करते करते हम 2023 में आ गए। चलो बाय बाय। आपने अपना न्यू ईयर कैसे बनाया मुझे कमेंट करके बताना। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर देना।